इजिप्ट के पिरामिड इतने परफेक्ट बनाए गए हैं कि आज की टेक्नोलॉजी भी उन्हें कॉपी नहीं कर सकती। हर पत्थर 2-4 टन का है और टोटल 23 लाख पत्थर लगे हैं, वो भी बिना मशीन के, बिना क्रेन के और बिना व्हील के। उनकी अलाइनमेंट पृथ्वी के नॉर्थ के एग्जैक्ट दिशा में है। ये कैसे पॉसिबल है कि 4500 साल पहले लोग इतना परफेक्ट साइंस जानते थे? क्या उन्हें किसी और दुनिया से मदद मिली थी, या उस जमाने के लोग इतने ताकतवर थे कि पिरामिड बनाना उनके बाएं हाथ का खेल था?